feature film that I've directed, and I'm really excited. It's a great honor that it's the opening film for Mami, and I mean, it's a great festival. I'm looking forward to watching other films, but it's really an honor, and it's also very nerve-wracking that it's our first screening ever in India, first public screening in India. अब तो मतलब क्या प्रेशर, अब तो फिल्म बना ही लिया है. नाउ देयर नथिंग आई कैन डू. आई एम जस्ट सो हैप्पी दैट सो मेनी पीपल हैव कम टू, आई मीन आई होप मेनी पीपल हैव कम टू वॉच इट, एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंटली आई होप दैट दे लाइक इट और दे कैन रिलेट टू इट इन सम वे. I mean, I think there's more fun if I tell you the ending, you know. It's a human drama film. There's an element of obviously some suspense. As the title suggests, it's a death in the Ganj. Somebody's going to die. So, it wouldn't be fair if I told you who or how or why. It has its ups and downs. I mean, there are things, it's very liberating being behind the camera also. You know, you get to exercise a lot more control, you have many more choices. It's also more terrifying, there's more responsibility. So I think there are pros and cons to both. I've acted in more than 40 films, I've directed one. This is not a very fair question. Difficulties bhi hai, and there are things about it which are enjoyable, there are things about it which are challenging. Both are very interesting. Aise compare nahi kar sakte. Thank you. What's your difference? Abhishek, if you could just perfect. Oh, Abhishek is also. Well, you know, exactly, this is not the first screening of the film, so we're very proud that this is the India premiere at Mami. But we have some idea of what the audience have been, how the audience have been reacting, and even my friends also enjoy it here as well. So we are excited about the film. More than the audience, we are excited. And वो भी मामी फिल्म फेस्टिवल की ओपनिंग फिल्म है. इट्स ऑलरेडी इट्स वेरी प्रेस्टिजियस, यू नो, टू हैव स्टैंड ऑन दिस प्लेटफॉर्म. I think it's a very well made film. I think it's a story that Kolkata really feels for. It's something very deeply rooted. So it's a world that she knows very well, and it was really amazing to see her work because she's an equally accomplished director. भाई तू बता क्या ऐसा ना शॉर्ट में आया.
तो आगे आना, बीच में सेंटर में आके लेना फोटो, थोड़ा पीछे हो जाना। मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ। सबसे ज़रूरी बात यह होती है कि कोई भी फिल्म मेकर, कोई भी एक्टर, कोई भी फिल्म इंडस्ट्री का इंसान अगर अपनी पहली फिल्म बनाए, आई थिंक बहुत ज़रूरी बात होती है टू गो आउट देयर एंड सपोर्ट इट। उससे ज़्यादा ज़रूरी कोई दोस्त अपनी पहली फिल्म बनाए तो उसको सपोर्ट करना ज़्यादा ज़रूरी है। कोंकणा इज़ अ वेरी वेरी डियर फ्रेंड ऑफ माइन और ऐसा हो ही नहीं सकता है कि मैं उसकी फिल्म के लिए ना आऊँ। और जब हमें पता चला दैट इट्स द ओपनिंग फिल्म एंड मामी, वी आर वेरी वेरी प्राउड। हमने नरेशन मैंने बहुत देर पहले सुनी थी इस फिल्म की एंड आई एम वेरी एक्साइटेड टू सी इट कम टू लाइफ एंड दैट्स गोइंग टू बी अमेजिंग। कोई भी कल्चर अगर आप किसी भी इंटेंसिटी के साथ देखो तो सिर्फ उस जगह की ऑडियंस ही डिफाइन कर सकती है एंड एवरीथिंग दैट चेंजेस चेंजेस बिकॉज देयर इज एन ऑडियंस फॉर इट। और आजकल मामी के लिए भी बहुत ही बड़ी और बेहतरीन ऑडियंस है एंड आई एम अ पार्ट ऑफ दैट, आई एम नॉट अ पार्ट ऑफ इट इन एनी अदर वे। मैं भी अपना पास खरीद के लाइनों में खड़े होकर जाके फिल्म्स देखती हूँ, सो आई हैव बीन डूइंग इट फॉर मेनी इयर्स। और आई थिंक मामी हैज़ अ ग्रेट सिलेक्शन, इट्स एक्चुअली आउट ऑफ ऑल द फेस्टिवल्स यू सी वन ऑफ द टॉप 5 or 10 फेस्टिवल्स विद द बेस्ट सिलेक्शन ऑफ फिल्म्स एंड दैट्स व्हाट मेक्स मामी सो स्पेशल। Yes. Any point of time you wanted to be a part of it? Well, you know, it's one thing that you want to be a part of every good film. There's another thing whether you fit into any of the parts. I know the people she's cast for the film are absolutely right. There's Honey who's involved in the casting. There's nobody better as far as casting is concerned. She's got one of India's best casting directors to produce her film. So obviously he's done the right job. But I'm very excited to hear what she's done because I know the story and I want to see it come to life. Any plans for you to even turn a director in the future, just like Kongkana did? Well, nothing right now. It's just I think it's too much and I don't think I have the bandwidth yet. Thank you. जी मेरी तरफ़ से कोंकणा को बहुत बहुत मुबारक, क्योंकि एक तो बहुत ही बढ़िया कलाकार रही हैं और जिस तरीके से उन्होंने अपना फिल्म इंडस्ट्री में काम संभाला है, जैसी फिल्में उठाई हैं, उनकी कला मुझे बहुत ही आकर्षित करती है एंड आई एक्सपेक्ट अ लॉट आउट ऑफ दिस फिल्म, क्योंकि कहीं ना कहीं उनकी जो सेंसिबिलिटीज़ हैं फिल्म्स की तरफ, दे आर रियली रियली गुड। सो या आई विश हर ऑल द बेस्ट, लुकिंग फॉर टू दिस फिल्म, क्योंकि इसमें जो शी इज़ बीन एबल टू इवन द स्टार कास्ट इज़ एक्सेप्शनल, दे आर वेरी वेरी टैलेंटेड, ईच इंडिविजुअल हैज़ मेड अ मार्क इन द इंडस्ट्री विद देयर ओन टैलेंट। सो येस फॉर टूवर्ड्स हर कोंकणा, इवन एज फार एज द कास्ट इज़ कंसर्न, आई थिंक दिस इज़ वन फिल्म टू रियली लुक फॉरवर्ड। जी मेरी यादें तो इनफैक्ट जहाँ से शुरू होती हैं वो मिस्टर बच्चन से ही होती हैं, जिस तरीके से हमने अभी पिंक भी करी है, जिस तरीके से उसका प्लेटफॉर्म मिला है, वो इनफैक्ट कल आए थे, उन्होंने बहुत ही एक एक्सेप्शनल स्पीच दी है, तो मेरे लिए वो सबसे ज़्यादा यादगार मोमेंट रहा है। और भी काफ़ी सारी फिल्में मामी ने प्रमोट करी हैं और ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ नॉट जस्ट द फिल्म्स बट जो मेकर्स हैं और ख़ास करके जो कलाकार हैं आकर यहाँ पर मिंगल करते हैं, एक दूसरे को जानते हैं, बात करते हैं, बहुत अच्छा एक ये प्लेटफॉर्म है हर एक आर्टिस्ट के लिए, हर एक मेकर के लिए। आई जस्ट होप एंड आई प्रे कि इट हैपन्स एवरी सिंगल ईयर। अभी मिस्टर आमिर खान भी आए थे, दंगल भी प्रमोट हुई है, सो इट्स अ ग्रेट प्लेटफॉर्म बिकॉज अगर आप देखें इट्स जस्ट नॉट फॉर द न्यू, इट इज़ ऑल्सो फॉर द पीपल हु हैव बीन हियर फॉर गुड 20, 25, 30, 45 years as well. So yeah, it's a great platform. आपके हक से क्या कुछ नजर आने वाला आने वाले वक्त में? दे
देखिए मुझे जहाँ तक लगता है जो स्टारडम है अब जो स्क्रिप्ट राइटर हैं वो हीरो बन चुके हैं कहीं ना कहीं, और जो स्टारडम रहेगी वो कंटेंट के पास ही रहेगी। फिल्में एक ऐसा दौर शुरू हो चुका है जहाँ पर वी आर ग्रेविटेटिंग मोर टूवर्ड्स द कंटेंट। वी वॉन्ट टू सी गुड फिल्म, वी वॉन्ट टू सी ऑल्सो वेरी गुड एक्टर्स। सो कहीं ना कहीं येस स्टारडम है अभी, लेकिन वी आर मूविंग एंड ग्रेविटेटिंग टूवर्ड्स एक्टर्स हु कैन डिलीवर टूवर्ड्स देयर करेक्टिव पार्ट। मेरी तरफ से आई यू आस्किंग मी अबाउट द अपकमिंग फिल्म, देर इज डियर जिंदगी अब रिलीज पर है, डियर जिंदगी देर इज देन देर इज प्रोजेक्ट अमी विद एक्सेल, करण अंशुमन इज डायरेक्टिंग इट, इज कॉल्ड पावर प्ले विद रिचा चड्ढा, सो आई थिंक दैट विल रिलीज इन मार्च। तो मेरी तरफ से भी ये दो प्रोजेक्ट्स हैं, आगे देखते हैं। आई होप आई बीन गिवन अ वेरी गुड प्लेटफॉर्म विद थिंग, इट्स बीन रिकॉग्नाइज्ड वेल, सो आई वांट टू वर्क विद सुजीत वन मोर टाइम। थैंक यू। बाय बाय मैडम। सर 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 बाइक बाइक भाईजान भाई जी। कोंकणा मेरी बहुत प्यारी दोस्त है, तो अब मुझे कुछ महसूस नहीं हो रहा है इस वक्त, क्योंकि पहली बार कास्ट और क्रू फिल्म देखने वाली है, एंड वी आर ऑल रियली एक्साइटेड एंड वी आर ऑल रियली रूटिंग फॉर यू कोको, एंड होप दिस फिल्म इज जस्ट टेक्स ऑल ऑफ अस टू प्लेसेस दैट वी आर हैप्पी टू गो टू, सो या वेरी एक्साइटिंग। प्रशांत भाई कैसे हो? बढ़िया, ऑल गुड। कितने मैं बहुत एक्साइटेड हूँ, आई थिंक कोंकणा जी का डेब्यू है एज अ डायरेक्टर, तो बहुत एक्साइटेड हूँ उसके लिए, एंड मेनी ऑफ माई वेरी गुड फ्रेंड्स जो एक्टर्स हैं और बहुत बहुत टैलेंटेड एक्टर्स हैं उनका मैं फ़ैन हूँ, जिम हो या कल्कि हो, विक्रांत है, रणवीर शौरी जी हैं, तो आई एम वेरी एक्साइटेड ये फिल्म देखने के लिए। एंड मैंने जब ट्रेलर देखा था, जब ट्रेलर नेट पे आया था, तब भी मुझे बहुत एक्साइटिंग फिल्म लगी थी, एंड बहुत कम फिल्में होती हैं जिनके बारे में आपको ज़्यादा नहीं पता होता, आप सीधे फिल्म देखते हो, तो हम रियली मैं उस जर्नी के लिए बहुत एक्साइटेड हूँ। हाँ जी, मैं आई थिंक एक्सपेक्टेशंस तो खैर अभी वो अपने क्राफ्ट में इतनी माहिर हैं, उनका कोई भी काम हो, चाहे वो एक्टिंग हो या उनको स्टेज पे देखना, इट्स ऑलवेज अ ट्रीट फॉर द ऑडियंस, एंड आई एम रियली होपिंग एंड आई एम नो फॉर श्योर दैट दिस आल्सो इज गोइंग टू बी द ट्रीट। आपकी जियो मामी से जुड़ी क्या याद है? एक दौर होगा जब आप फिल्में देखें स्टूडेंट के तौर पे आते हैं।
जी एक मूवी बफ के तौर पे साल दर साल कितना बेहतर हुआ है मेरी एक्चुअली पिछले दो सालों से लास्ट टू लास्ट ईयर जब मामी हो रहा था तब मसान शूट हो रही थी एंड लास्ट ईयर जब मामी हो रहा था तब रमन राघव शूट हो रही थी बट लास्ट ईयर आई रिमेंबर रमन राघव के वक्त भी आई यूज टू मेक इट अ पॉइंट मैंने कम से कम दो तीन फिल्में तो देखी हैं हर साल एंड दिस ईयर ऑल्सो आई एम वेरी एक्साइटेड फॉर अ कपल ऑफ फिल्म्स डेथ इन द गंज देन ऑटो हेड एंड ट्रैप्ड बाय विक्रमादित्य मोटवानी मैं इन फिल्मों के लिए बहुत एक्साइटेड हूँ एंड आई एम ऑल्सो वेरी एक्साइटेड टू होस्ट द क्लोजिंग सेरेमनी ऑफ मामी जी मानते हैं कि ये चीज़ जो है अबाउट ज़्यादा फिल्म मेकर्स और इंडिपेंडेंट फिल्म मेकर्स हो चाहे कुंडा जैसे अपना पहला डायरेक्टर उनके लिए बहुत ज़्यादा बेहतर मंच आई फील सो वेरी स्ट्रांगली बिकॉज एक तो आई मीन जैसे कि आप यहीं रश देख सकते हैं इतने सारे सिनेफाइल्स हैं इतने सारे सिनेमा लवर्स हैं इस देश में इस सिटी में तो आई थिंक फेस्टिवल्स लाइक दिस जो एक एक वर्ल्ड सिनेमा को एंड मेकर्स फ्रॉम वर्ल्ड सिनेमा को आपके शहर लाती है आप उनके साथ मास्टर क्लासेस अरेंज करती हैं उनके साथ इंटरेक्टिव सेशंस अरेंज करती हैं ये पॉसिबल होना बहुत मुश्किल है तो अगर कोई इनिशिएटिव ऐसा है जो आपको ये इजाज़त देता है कि आप आएँ उसमें पार्टिसिपेट करें और उसका एक हिस्सा बने आई थिंक इट्स ओनली गोइंग टू प्रमोट गुड सिनेमा टू अनदर लेवल अभी आई एम गोना स्टार्ट शूटिंग फॉर अ फिल्म विच इज गोइंग टू बी प्रोड्यूस्ड बाय रॉनी स्क्रूवाला एंड इट्स गोइंग टू बी डायरेक्टेड बाय आनंद तिवारी हम ये अभी अगले दो महीनों में शूट करेंगे तो आई थिंक मिड नेक्स्ट ईयर और सम टाइम नेक्स्ट ईयर उसका अभी तक टाइटल इन्होंने लॉक नहीं किया इट्स समथिंग दैट आई एम नॉट डन टिल नाउ इट्स अ वेरी लाइट हार्टेड पॉपकॉर्न फिल्म जो अभी तक नहीं इनफैक्ट टू बी वेरी ऑनेस्ट यार मैं एक साल पुराना हूँ इस इंडस्ट्री में तो अगर किसी इतने नए लड़के के साथ बंसाली जी का नाम जुड़ता है और ये न्यूज़ भी आती है कि वो सोच रहे थे वो मेरे लिए उतने में ही मेरे लिए बहुत बड़ी बात है वो मेरे लिए फिल्म करके हिट हो जाने वाली बात है तो आई एम रियली ग्रेटफुल फॉर व्हाट एवर इज हैपनिंग इन माय लाइफ राइट नाउ थैंक यू सो मच कितने लोग आए हैं प्रीमियर के लिए और मैं खुद फिल्म नहीं देखी अभी तक बहुत नर्वस हूँ बहुत एक्साइटेड हूँ देखने के लिए
काफ़ी लोग, मैंने नहीं बोला लेकिन काफ़ी लोग ने बोला वेस एंडरसन फिल्म की तरह दिख रहा है, तो ये बहुत बड़ा कॉम्प्लीमेंट है कोंकणा के लिए और वो बहुत इंटेलिजेंट एक्टर और अभी डायरेक्टर है एंड आई हैव फुल फेथ दैट विल बी अ गुड फिल्म। अरे मैं तो स्टूडेंट के टाइम पे इधर नहीं थी, मैं साउथ इंडिया में थी, लेकिन आई नो दैट या ये फेस्टिवल बहुत ही मतलब कॉमन मैन के लिए है, इट्स द वन फेस्टिवल वेयर वी गेट अ चांस कि सारी दुनिया के फिल्म्स देखने के लिए चांस मिलता है बॉम्बे में, तो बहुत यूनिक फेस्टिवल है हमारी शहर की और मैं बहुत खुश हूँ कि इट इज़ गेटिंग मोर एंड मोर सक्सेस एवरी ईयर। सरप्राइजेस तो हमेशा आने वाले हैं इसलिए हम जिंदा है सरप्राइजेस के लिए। हाँ अभी मैंने एक प्ले किया रेहान इंजीनियर के साथ फार अवे और रजत कपूर के साथ एक और प्ले करती हूँ मैकबेथ। मुझे एक्चुअली मैंने अभी तक प्रोग्राम नहीं देखी लेकिन मेरी जो फिल्म है ये है और एक और फिल्म है कल मंत्रा, तो प्लीज़ वो भी देखने जाइए, कल 5 बजे है अंधेरी में मंत्रा। इन डेथ इन द गंज आई प्ले अ कैरेक्टर कॉल्ड मीमी हु इज़ अ वेरी सेक्सी गर्ल एंड हु क्वाइट द फ्लर्ट इन द फिल्म। आई लव फ्लर्टिंग श्योर। It's been great. I worked with her on Ekti Dayan as an actor. Now I'm working with her as a director. She's a very capable person, extremely, I mean, she knows her art and her, she knows her visuals really well. I haven't seen the film, so I'm very excited to see what she's done. So what are you expecting from the film now? I'm expecting a beautiful artistic film. I am expecting something which is probably going to make me cry. Why do you want people to watch this film? Death in the Gunge, I mean, we haven't had this kind of drama film on a 1970s true story. I think it's a very unique story. It's told in a very fairy tale-ish way, and I think people will enjoy. Thank you. Hi. Good evening. Sorry, I'm late. It's the wife. Wife, I believe she took, but she's looking stunning today, so I forgive her. Yeah, I know, but she's looking stunning, so it's worth it. Yeah. Let's go. अरे बहुत excited हूँ यार. I think हमने 35 दिन हमने झारखंड में शूटिंग करी है और बहुत मेहनत से करी है, मतलब 5-6 डिग्री 2 डिग्री 3 डिग्री ठंड में हमने शूटिंग करी है एंड इट्स द बेस्ट कास्ट आई एवर वर्क विथ. ओम जी, तनुजा जी, रणवीर शौरी, जिम साहब, कल्की, तिलोत्तमा, विक्रांत मैसी, इट्स द बेस्ट कास्ट. इससे बढ़िया कास्ट तो आपको मतलब ऑन पेपर एंड ऑन स्क्रीन ऑल्सो, इससे बढ़िया कास्ट तो आपको बहुत मुश्किल है मिलना. मुश्किल तो एक्चुअली था उनके लिए क्योंकि वो एक नर्वसनेस भी होती है और उनकी मदर भी काफ़ी जानी मानी सी फिल्म मेकर है, तो एक प्रेशर भी होता है कि देखते हैं बेटी तो एक्ट्रेस तो कमाल की है ही लेकिन एज अ फिल्म मेकर क्या क्या करेंगे ये, सो वो प्रेशर तो था. बट हमने काफ़ी पहले से वर्कशॉप्स वगैरह शुरू किए थे तो धीरे धीरे से हमने फिल्म की तरफ एक एक कदम लेते हुए आगे बढ़े. आई थिंक शी इज़ डन अ डैम गुड जॉब क्योंकि वो खुद भी एक्टर रह चुकी हैं तो आई थिंक वो एक परफॉर्मेंसेस को समझती हैं, तो उस हिसाब से उनका डायरेक्शन भी ऐसे था. सम प्लेसेस शी वाज़ पर्टिकुलर, सम प्लेसेस शी वुड गिव अस अ लॉट ऑफ फ्रीडम टू डू, बट आई थिंक शी इज़ डन अ फैबुलस जॉब एज अ डायरेक्टर. ऑलराइट, थैंक्स गाइस.
She's been a co-star. Very excited to see her work. Pehli films of course बहुत special होती हैं. Kongkana Sen बहुत talented actress है. मैं उनके साथ काम भी कर चुकी हूँ. तो मैं तो बहुत excited हूँ and मैं उम्मीद करती हूँ कि जितनी अच्छी actress है और मतलब actually मुझे भरोसा है उसकी इससे शायद कहीं ज़्यादा अच्छी director भी साबित होगी. अच्छी सारे बहुत अच्छे एक्टर्स हैं यू नो सो कहना बहुत मुश्किल है एंड आई कांट रियली पिक अ फेवरेट बिकॉज दे ऑल आर फ्रेंड्स. जी आई थिंक ऑफकोर्स मामी जो फेस्टिवल है वो हर साल बड़ा होता जा रहा है एंड इसका फुल क्रेडिट जो है वो अनुपमा और किरण दोनों को जाता है. दे रियली वर्क थ्रू आउट द ईयर वेरी हार्ड एंड वेरी टायरलेसली टू मेक दिस festival as big and as successful as possible. So you know, a huge pat on the back to both these women and all the entire team. I think they really really like you know, sort of go out of their way to make this festival a success. Or I think Mumbai kyunki film industry yahan se hai, I think bahut deserving city hai ek is tarah ki festival yahan pe ho ya isse. Main to ummeed karti hu badi festival ye har saal aur badi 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 hoti jaye. जी मेरे क्या सॉरी आई कांट हियर एनी देयर सो मच नॉइज हियर. अच्छा मेरे फ्यूचर प्रोजेक्ट मुझे लगा आप पूछ रहे हैं. अच्छा मेरे फ्यूचर प्रोजेक्ट आई हैव अ रिलीज कमिंग अप कॉल्ड जॉली एलएलबी 2 व्हिच आई एम वेरी एक्साइटेड अबाउट एंड गुरिंदर चड्डा फिल्म वाइस वर्सा. थैंक यू. आई एम जस्ट वन लास्ट क्वेश्चन.